जंगल में एक दिन सब जानवर आराम कर रहे थे कि अचानक हाथी को जोर की छींक आ गई। आछू! उसकी छींक इतनी जोरदार थी कि तोता उड़कर गिर गया। खरगोश का घर हिल गया और बंदर डर के मारे पेड़ से लटक गया। सब जानवर भागकर आए और बोले, क्या तूने भूकंप ला दिया? हाथी शर्मिंदा होकर बोला, माफ करना, मुझे बस सर्दी लग गई है। अब सब जानवर मिलकर उसे गर्म सूप, शॉल और नींबू पानी देने लगे। हाथी बोला, छींक आई तो प्यार भी साथ आया। यह कहानी बताती है कि मस्ती में भी दोस्ती छुपी होती है। थैंक यू वॉचिंग फॉर दिस वीडियो।